हाय फ्रेंड्स, मैं आबिद अंसारी। आप देख रहे हो स्टार बॉडी वर्क्स। मेरे पास वेरना आई है, हुंडई वेरना, और ये 1.6 है डीजल इंजन। और ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है, क्रैंकिंग हो रही है पर स्टार्ट नहीं हो रही है। तो इसको सबसे पहले स्टार्ट करके मैं आपको बताता हूँ, उसके बाद इसको स्कैन करेंगे। स्कैनर में क्या फॉल्ट आ रहा है वो देखते हैं, और फिर वो हिसाब से स्टेप बाय स्टेप इसको चेक करेंगे। तो अभी इसको स्टार्टर मार के देखते हैं। तो ये देख सकते हैं स्टार्टर इसका बैठ रहा है, तो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। और इसका आरपीएम का जो काटा है वो भी थोड़ा उठ रहा है। और इसमें फ्यूल भी है और बैटरी वगैरह भी चार्ज है, तो फ्यूल बैटरी वगैरह का भी इशू नहीं है। और एक प्रॉब्लम इसमें ऐसा आ रहा है, यहाँ पे की का लाइट आना मांगता, कार और की रहता है उसमें, तो वो की स्मार्टरा का लाइट रहता है, तो वो लाइट आ रहा नहीं है। तो वो लाइट जब तक नहीं आएगा वो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगा। तो स्कैन करते हैं और स्कैनिंग में देखते हैं क्या फॉल्ट बता रहा है। लाइट तो आ रहा नहीं है, देखते हैं स्कैनर में क्या बता रहा है। तो मैं स्कैन चालू है मेरा, रेड फोल्ड करते हैं। और जब ये देख सकते हैं ये फॉल्ट आ रहा है, इमोलाइजर ट्रांसपॉन्डर एरर, और इसका फॉल्ट कोड है P1693। तो ये फॉल्ट है इसमें, और इसकी वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा। तो ये इमोलाइजर का प्रॉब्लम है। तो अभी इसका इमोलाइजर का प्रॉब्लम है, तो वायरिंग भी हो सकता है, की स्मार्टरा भी हो सकता है। मुझे चेक करना पड़ेगा। चाबी तो इसी का है, लॉक अनलॉक भी हो रहा है की से। की तो इसी का है, लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। और की स्मार्टरा तो आ रहा नहीं है, की स्मार्टरा का लाइट। इसका फ्यूज वगैरह मैंने चेक कर लिया, फ्यूज वगैरह सब ओके है। इमोलाइजर का फ्यूज ओके है, इसका कोई फ्यूज शॉर्ट नहीं हुआ है, और वायरिंग भी इसका सब ओके दिखा रहा है। तो मुझे इसका प्रॉब्लम ही मिल गया है। मैंने कस्टमर से दूसरा की लाने बोला, उनके पास दूसरा की था, तो वो की अभी लगाते हैं। और आप देख सकते हैं इसमें की स्मार्टरा का लाइट भी आ गया है। तो ये की का प्रॉब्लम है, इसके अंदर जो आईडी रहती है चिप, वो ख़राब हो चुका है। उसकी वजह से ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। और ये है दूसरा की है, तो इससे तो गाड़ी लॉक अनलॉक तो नहीं हो रही है, शायद से इसका सेल गया है। और इससे गाड़ी लॉक अनलॉक भी हो रहा है, पर ये इससे चालू नहीं हो रही। अभी मैं ये लगा के बताता हूँ आपको। ऑन कर दिया, और आप ये देख सकते हैं यहाँ पे कि स्मार्टरा का लाइट नहीं आया। तो ये की में प्रॉब्लम है। अभी मैं ये की लगाता हूँ, ये देख सकते हैं दूसरा की लगा रहा हूँ, तो इसका की का स्मार्टरा का लाइट जो है वो आ जा रहा है। फिर करते हैं गाड़ी को स्टार्ट, और आप देख सकते हैं गाड़ी स्टार्ट हो गया है। तो इसका प्रॉब्लम की का था, ये जो की है इसका आईडी ख़राब हो चुका है, तो इसकी वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी। जब तक आपका ये की मैच नहीं होगा गाड़ी के साथ में, तो गाड़ी आपका स्टार्ट नहीं होगा। तो ये की का लफड़ा था, इससे तो लॉक अनलॉक हो रहा है, और ये गाड़ी स्टार्ट नहीं कर रहा है। और दूसरा की है, उससे लॉक अनलॉक तो नहीं हो रहा है, इसका सेल गया हुआ है, क्योंकि बहुत सालों से रखा हुआ था उनके घर पे, तो सेल गया ये। और गाड़ी अपना स्टार्ट हो रहा है। और इसका फॉल्ट कोड जो था वो क्लियर करते हैं। तो अभी हिस्ट्री में आ गया, पहले पेंडिंग में बता रहा था,
तो आप देख सकते हैं नो ट्रबल कोड आ रहा है। गाड़ी हो गई स्टार्ट। ये की से गाड़ी स्टार्ट हो जा रही है। तो इसका फाइनल की का प्रॉब्लम था। तो फ्रेंड्स, मेरे वीडियो अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।